लोटस आयुर्वेदा इंडिया में आपका स्वागत है। मैं हूं उत्पल चौधरी। आज मैं बात करूंगा प्रेगनेंसी में खांसी आपको हो गई है क्या, आप उससे परेशान हैं तो टेंशन मत लीजिए, मैं हूं ना। मैं आपको कुछ उपाय बता रहा हूं। अगर प्रेगनेंसी में आपको खांसी हो गई है तो ये हमारे उपाय अपनाएं और उसको यूज करें। आपको 100% प्रेगनेंसी में खांसी से फ़ायदा होगा। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। प्रेगनेंसी में खांसी होने पर गले में खराश, दर्द, बलगम की समस्या आपको परेशान कर सकती है। कई महिलाओं को बार बार प्रेगनेंसी में खांसी होती है। इसका कारण कमज़ोर इम्यूनिटी हो सकती है। प्रेगनेंसी में हार्मोनल बदलाव के कारण रोग प्रतिरोधक क्षमता कमज़ोर हो जाती है। ऐसे में अगर महिला सेहत के प्रति लापरवाही बरतेगी तो बीमारियां जल्दी उसे अपना शिकार बना लेगी। खांसी का इलाज डॉक्टर से करवाएं। खांसी होने पर एंटीबायोटिक्स की ज़रूरत पड़ सकती है। हालांकि कुछ आसान हमारे उपाय जिनका इस्तेमाल प्रेगनेंसी में खांसी के इलाज के साथ साथ किया जा सकता है, इन उपायों की सामग्री आपको आसानी से आपके किचन में मिल जाएगी, बाहर से खरीदने की ज़रूरत नहीं है। तो सबसे पहला है खांसी दूर करने वाला काढ़ा पिएं। गले में खराश या खांसी की समस्या है तो अदरक, तुलसी, काली मिर्च, शहद आदि मिलाकर काढ़ा तैयार करें। काढ़ा बनाने के लिए इन सामग्रियों को पानी के साथ मिलाकर उबालें। जब पानी, सपोज आपने एग्जाम्पल देता हूँ, 1 लीटर रखा है तो वो आधा लीटर हो जाता है, तो उसे छान कर पी लें। आयुर्वेदिक काढ़ा पीने से प्रेगनेंसी में होने वाली वायरल और बैक्टीरियल इन्फेक्शन से भी बचा जा सकता है। हमारा दूसरा उपाय है मुलट्ठी है खांसी का इलाज। मुलट्ठी एक प्राचीन जड़ी बूटी है जिसका इस्तेमाल खांसी की समस्या दूर करने के लिए किया जाता है। मुलट्ठी में एंटीफंगल, एंटीवायरल और एंटीऑक्सीडेंट गुण पाए जाते हैं। खांसी होने पर 2 से 3 बार मुलट्ठी वाली चाय आप बना करके पी सकती हैं। मुलट्ठी के साथ अदरक मिलाकर काढ़ा बना सकते हैं या मुलट्ठी पाउडर को गर्म दूध में मिलाकर पीने से भी गले को राहत मिलेगी। अभी आपको जो पसंद है उस हिसाब से वो उपाय आप कर सकते हो। हमारा तीसरा उपाय है शहद और हल्दी वाला दूध पिएं। प्रेगनेंसी में खांसी की समस्या होने पर शहद, हल्दी और दूध का मिश्रण पिएं। शहद और हल्दी वाले दूध का सेवन करने से गले को आराम मिलता है। शहद में, हल्दी में एंटी माइक्रोबियल गुण होते हैं। दूध के साथ शहद और हल्दी का सेवन फायदेमंद होता है तो बलगम की समस्या से भी छुटकारा मिलता है। सुबह शाम शहद और हल्दी वाले दूध का सेवन कर सकते हैं। रात को सोने से पहले गर्म दूध का सेवन ज़्यादा लाभकारी माना जाता है। हमारा अगला उपाय है काली मिर्च से करें खांसी का इलाज। आयुर्वेद में काली मिर्च का इस्तेमाल कई बीमारियों को दूर करने के लिए किया जाता है। बलगम या सूखी खांसी से परेशान है तो काली मिर्च को शहद के साथ खाएं। काली मिर्च को पीसकर पाउडर बना लें। इस पाउडर में शहद मिलाकर गुनगुने पानी के साथ लें। काली मिर्च का सेवन गर्म दूध के साथ भी किया जा सकता है। काली मिर्च की तासीर गर्म होती है, इसलिए दिन भर में 1 ग्राम से ज़्यादा काली मिर्च का सेवन ना करें। हमारा 5वां उपाय है प्याज, लहसुन और शहद से दूर करें खांसी। कैसे? प्रेगनेंसी में खांसी की समस्या दूर करने के लिए प्याज के रस में
लहसुन का रस मिलाएं। इस मिश्रण में शहद मिलाएं। 2 से 3 घंटे के लिए इस मिश्रण को रख दें। फिर रस को चम्मच की मदद से दिन में 3 से 4 बार पिएं। केवल 1 चम्मच का ही सेवन करें। प्याज के रस का सेवन करने से जुकाम और खांसी में आराम मिलेगा। शहद और लहसुन में कीटाणुनाशक तत्व पाए जाते हैं। इससे इस मिश्रण को इस्तेमाल से खांसी जल्दी ठीक हो सकती है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आपको कैसा लगा कमेंट करके बताएं और चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा, जिससे हमारे आने वाले वीडियो सबसे पहले आपको मिलेंगे। धन्यवाद।